أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بعدد كل شيء معلوم لك رسول پاک پہ بھیجے خدا درود و سلام علی و فاطمہ حسن و حسین پر بھی مدام خلیفہ دوم حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ خلیفہ دوم آپ کا نام عمر کنیت ابو حفص اور لقب فاروق اعظم آپ کے والد کا نام خطاب اور ماں کا نام غنمہ جو ہشام بن مغیرہ کی بیٹی ہیں آپ کا اسلام قبول کرنا واقعہ فیل کے 13 سال بعد آپ کی ولادت ہوئی اور نبوت کے 6ٹے برس 27 برس کی عمر میں حضور علیہ السلام کی اس دعا سے اسلام لائے کہ اللہم اعز الاسلام لعمر ابن ابی القطاب خاصہ یعنی الہ العالمین عمر بن قطاب سے اسلام کو غلبہ عطا فرما آپ کے اسلام لانے سے آسمان کے فرشتوں نے خوشیاں منائی اور اسلام کی شوکت اور قوت میں اضافہ ہوا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے سے پہلے جو حضرات اسلام لائے وہ چھپ چھپ کر عبادت اور بندگی کیا کرتے تھے لیکن جیسے ہی حضرت عمر فاروق مسلمان ہوئے آپ نے اعلان فرما دیا کہ اب اللہ تعالیٰ کی عبادت چھپ کر نہیں بلکہ کھلم کھلا ظاہر میں ہوگی چنانچہ تمام مسلمان 2 صفیں بنا کر نکلے ایک صف میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک صف میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور اسی طرح صفوں کی شکل میں مسلمان مسجد حرام میں داخل ہوئے جب قریش نے حضرت حمزہ اور حضرت فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ دیکھا تو ان کو حد درج ملال ہوا اسی روز سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کا نام فاروق کا لقب مرحمت فرمایا کیونکہ اسلام ظاہر ہوا اور حق اور باطل میں فرق پیدا ہو گیا آپ کا شمار اشرف و اکابر قریش میں تھا زمانے جاہلیت میں آپ کے خاندان سے سفارت مختص اور مخصوص تھی یعنی جب کبھی قریشی خاندان کے درمیان یا کسی اور ملک سے جنگ ہوتی تو آپ ہی کے خاندان کے افراد صلح و صفائی کے لیے سفیر بنا کر بھیجے جاتے یا اگر کبھی تفاخر نسب کے اظہار کی ضرورت پیش آتی تو آپ ہی کے بزرگ اس کام کے لیے روانہ کیے جاتے آپ نے جس وقت ایمان لایا تو 40 مرد اور 11 عورتیں اسلام قبول کر چکی تھیں آپ عشرہ مبشرہ میں بھی داخل ہیں یعنی وہ 10 خوش نصیب صحابی کہ جن کو دنیا میں جنت کی خوشخبری دی گئی آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خسر ہونے کا شرف بھی حاصل ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہلے شخص ہیں جن کو امیر المومنین سے موسوم کیا گیا آپ ہی پہلے شخص ہیں جنہوں نے تاریخ اور سال یعنی ہجری سن ہجری جاری کیا بیت المال قائم کیا ماہ رمضان میں تراویح کی نماز باجماعت جاری فرمائی لوگوں کے حالات معلوم کرنے کے لیے راتوں کو آبادی کا گشت آپ ہی نے شروع فرمایا حج اور مذمت کرنے والوں پر حد جاری فرما دی شراب پینے والوں پر 80 کوڑے لگوائے دفاتر قائم کیے وزراتیں متعین فرمائی گھوڑوں پر زکوٰۃ وصول کی حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اطال اللہ بقاء و ایدک اللہ کہہ کر دعا کی اور آپ ہی نے سب سے پہلے درہ ایجاد کیا شہروں میں قاضی مقرر فرمائے اور آپ کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ آپ نے مسجد نبوی کو وسیع فرمایا
और उसमें टाट का फ़र्श बिछाया। आप ही ने मकाम इब्राहिम को उस जगह कायम किया जहां वो अब मौजूद है, वरना पहले वो बैतुल्लाह से मिला हुआ था। और जितनी फतूहात आपके दौरे खिलाफत में हुई उसकी मिसालें नहीं मिलती। गर्ज़ के इस मर्द मुजाहिद ने 10 साल 6 महीने 5 दिन बड़ी ही शान और शौकत के साथ खिलाफत व नियाबत रसूल का हक अदा किया और 26 ज़िलहज 23 हिजरी 63 साल की उम्र पाकर मस्जिद नबवी में नमाज फजर के वक्त अबू लुलू के जहर आलूद खंजर से 3 कारी ज़रब लगी बेहोश हुए। जब होश आया तो फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह एक काफिर के हाथ से शहादत मिली और आपका विसाल हो गया। गुंबद खिजरा में पहलुए सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु में तदफीन की गई और नमाज जनाजा हज़रत सोहेब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पढ़ाई। हज़रत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत की कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कुछ राय किसी अहम मसले में देते थे, क़ुरान हकीम का हुक्म उसी के मुताबिक नाजिल होता था। इब्ने असाकर हज़रत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल नकल करते हैं कि क़ुरान शरीफ़ में अक्सर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रायें मौजूद हैं। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि अगर बाज़ उमूर में लोगों की रायें कुछ और होती और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कुछ और, तो क़ुरान शरीफ हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की राय के मुआफ़िक नाजिल होता था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मेरे रब ने मेरी राय से 21 जगह कुरान करीम में मुआफ़िकत फरमाई, जिनमें से चंद आयतें हम पढ़ेंगे। बुखारी और मुस्लिम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि मेरे रब ने मेरी राय से 3 मौक़ों पर इत्तेफाक़ किया। अव्वल उस वक्त कि जब मैंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि काश हम मकाम इब्राहिम को अपनी नमाज की जगह बनाते, तो उसके बाद ही ये आयत नाजिल हुई, वत्तखिज़ु मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला, यानी और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के खड़े होने की जगह को नमाज का मुकाम बनाओ। दूसरे मैंने अर्ज़ की कि हुजूर आपकी खिदमत में हर तरह के लोग आते जाते हैं और अजवाज मुतहरात भी होती हैं, बेहतर होगा कि आप उनको पर्दा करने का हुक्म फरमा दें। तो हज़रत उमर फ़ारूक फरमाते हैं कि इस गुजारिश के बाद उम्महातुल मोमिनीन के लिए पर्दे की ये आयत नाजिल हुई, वइज़ा सअलतुमुहुन्ना मतअन फ़सअलुहुन्ना मिन वराई हिजाब, यानी जब तुम उनसे बरतने की कोई चीज़ मांगो तो पर्दे के बाहर से मांगो। तीसरे, जब हजरत तमाम अजवाज मुतहरात हुजूर अलैहिस्सलाम को नान व नफका की तंगी के सिलसिले में गैरत दिलाने पर एक ज़बान और मुत्तहिद हो गईं, तो मैंने कहा कि मुमकिन है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमको तलाक़ दे दें तो उनका रब उन्हें तुमसे बेहतर बीवियां दे दे। तो अल्लाह ताला ने बिल्कुल मेरे उन्हीं अल्फाज में ये आयत करीमा नाजिल फरमाई कि असा रब्बहु इन तल्लक़कुन्ना अन युब्दिलहु अज़्वाजन खैरम मिनकुन्ना, यानी उनका रब करीब है कि अगर वो तुम्हें तलाक़ दे दें कि उन्हें तुमसे बेहतर बीवियां बदल दे और इतात वालियां। पहली शरीयतों में इफ्तार के बाद खाना पीना, मुजामियत करना नमाज इशा तक हलाल था, बाद नमाज इशा ये सब चीज़ें रात में हराम हो जाती थीं। ये हुक्म ज़माने अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक बाकी था कि अचानक रमज़ानुल मुबारक में बाद नमाज इशा रात में बाद सहाबाए कराम और ख़ुसूसन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुबाशरत वक़ूअ में आई, तो उस पर उन हजरात को शर्मिंदगी हुई और जब नादिम होकर बारगाह रिसालत में हाजिर हुए और पूरा वाक़या बयान फरमाया तो अल्लाह ताला ने उनको माफ़ कर दिया और यह आयत नाज़िल फरमाई कि अहिल्ल लकुम लैलतस्सियाम रफसु इला निसाइकुम, यानी रोज़ों की रातों में अपनी औरतों के पास जाना तुम्हारे लिए हलाल है।
इब्ने हातिम ने रिवायत अब्दुर्रहमान बिन अबुल आला बयान करते हैं कि एक यहूदी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मिला और आपसे कहा कि जिब्राइल फरिश्ते जिसका जिक्र तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते हैं वो हमारा दुश्मन है। ये सुनकर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मन खान अदुव लिल्लाहि व मलाइकतिहि व रुसुलिहि व जिब्रील व मिकाल व इन्नल्लाह अदुव लिल काफिरीन, यानी जो कोई दुश्मन हो अल्लाह और उसके फरिश्तों और उसके रसूलों और जिब्राइल अलैहिस्सलाम और मिकाइल का तो अल्लाह दुश्मन है काफिरों का। तो इन्हीं अल्फाज में ये आयत करीमा नाजिल हुई। इन तमाम आयतों से अल्लाह ताला के नज़दीक हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इज़्ज़त और अज़मत का पता चलता है। हज़रत उमर फ़ारूक जो बातें की उसकी मुआफ़िकत में अक्सर और बेशतर आयतें नाजिल होती रहीं। खलीफ़े दुवम हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फ़ज़ाइल में कसरत से हदीसें वारिद हुई हैं। उनमें से चंद ये हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, यानी मैं सो रहा था दौरान ख्वाब मैंने इतना दूध पिया जिसकी ताजगी मेरे नाखूनों से भी ज़ाहिर होने लगी, फिर बचा हुआ दूध मैंने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को दे दिया। लोग अर्ज़ गुजार हुए कि इस दूध से क्या मुराद, फरमाया इल्म मुराद है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमसे पहले उम्मतों में मुहद्दिस हुआ करते थे, अगर मेरी उम्मत में कोई मुहद्दिस है तो वो उमर है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि मैं सो रहा था, लोगों को मेरी खिदमत में पेश किया गया, वो खमीस पहने हुए थे, बस किसी की खमीस तो सीने तक आती थी और किसी की उससे भी ऊँची, लेकिन जब उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मेरे सामने पेश किया गया तो उनकी कमीज ज़मीन पर लटक रही थी। लोग अर्ज़ गुजार हुए, या रसूलल्लाह आप उससे क्या ताबीर लेते हैं, फरमा दिया कि दीन। हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यानी अल्लाह ताला ने उम्र की ज़बान और दिल पर हक़ को जारी फरमा दिया है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और साहबे कराम व सुल्हाए उम्मत रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि साहबे कराम की तदाद बहुत ज़्यादा थी और हम उन सब में हज़रत उमर के बारे में ये समझते थे कि सकीना उमर की ज़बान पर नातिक होता है। और तारिक बिन शहाब से मरवी है कि हम लोग ये कहा करते थे कि हज़रत उमर फरिश्ते की ज़बान से नातिक होते हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि तमाम रूए ज़मीन पर मुझे उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ज़्यादा कोई अज़ीज़ नहीं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खलीफा मुकर्रर फरमाया तो लोगों के एक सवाल के जवाब में मैंने फरमाया, मैंने तुम सबसे बेहतर शख्स को खलीफा बनाया है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत पर किसी दलील के क़ायम करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हर बात हर साहिब अक़्ल व फ़हम जानता है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत की हकीक़त से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत की हकीक़त लाजिम आती है, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत की हकीक़त इज्मा व नुसूस क़ुरान और हदीस से साबित है। बस इससे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत की हकीक़त पर नुसूस क़ुरान व हदीस और इज्मा लाजिम आता है, क्योंकि जो चीज़ असल के लिए साबित है वो फ़रा के लिए साबित होती है। खलीफ़े सुवम हज़रत सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनको ज़ुन्नूरैन भी कहते हैं। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इस्म शरीफ उस्मान, कुन्नियत अबू उमर,
आपकी पैदाइश फील के 6 बरस बाद हुई। आप इब्तदाए इस्लाम ही में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला की तबलीग से उन्हीं के हाथ पर इस्लाम लाए। आप कदीमुल इस्लाम यानी इब्तदाए इस्लाम ही में ईमान ले आए थे। आपने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत अली और हज़रत ज़ैद बिन हारसा रिजवानुल्लाह अजमईन के बाद इस्लाम कबूल किया। इब्ने साद ने मोहम्मद बिन इब्राहिम की ज़बानी लिखा है कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इस्लाम कबूल करने के बाद आपके चचा हकम बिन अबिल आस ने आपको पकड़कर एक कमरे में बंद कर दिया और कहा कि तुमने आबाई मजहब तर्क करके एक नया मजहब इख्तियार कर लिया है, जब तक तुम उस नए मजहब को नहीं छोड़ोगे मैं तुम्हें आज़ाद नहीं करूँगा। ये सुनकर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि चचा जान, खुदा की कसम मैं मजहब इस्लाम कभी नहीं छोड़ूंगा और इस दौलत से कभी दस्तबरदार नहीं होऊंगा। इस तरह हकम बिन अबिल आस ने जब आपको इस्लाम पर मुस्तहकम और मुस्तकिल पाया तो मजबूर होकर आपको क़ैद व बंद से आज़ाद कर दिया। आप साहिब हिजरतैन हैं, यानी पहली हिजरत हबशा की तरफ और दूसरी मदीने पाक की तरफ। आपका लकब ज़ुन्नूरैन यानी दो नूर वाले, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो साहिबजादियाँ हज़रत रुकैया और हज़रत कुलसूम आगे पीछे आपके निकाह में आईं और आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुजूर अलैहिस्सलाम तक हज़रत उस्मान के सिवा किसी शख्स के निकाह में किसी नबी की दो बेटियाँ नहीं आईं, इसलिए आपको ज़ुन्नूरैन कहते हैं। आपको जंगे बदर और बैते रिजवान के शुरका में भी शामिल किया जाता है, शुमार किया जाता है, हालांकि उन दोनों में आप शरीक नहीं हुए। जंगे बदर में तो इसलिए शरीक नहीं हो सके कि हज़रत रुकिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तबीयत बहुत ज़्यादा नासाज और नाजुक हो गई थी। हुजूर अलैहिस्सलाम ने उन्हें हज़रत रुकिया की देखभाल के लिए मदीने तैयबा ही में रोक दिया था, मगर शुरकाए बदर में शुमार फरमाया और माल गनीमत से भी हिस्सा दिया, इसलिए बैते रिजवान में भी शरीक न हो सके, इसलिए कि उस वक्त आप मक्के मुअज़्ज़मा में अपने नबी के खासित की हैसियत से मक्के के कुरैश से सुलह की बातचीत करने गए थे। आने में ताखिर हुई और ये अफवाह फैल गई कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद कर दिए गए। इस पर हुजूर ने बैते रिजवान ली। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बाएं हाथ के बारे में फरमाया कि ये उस्मान का हाथ है और अपने दाहने हाथ के बारे में फरमाया कि ये मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ है। फिर हुजूर ने अपने एक हाथ को दूसरे हाथ पर रख कर फरमाया कि ये बैत उस्मान की है, ये बैत उस्मान की है। नीज़ आपका शुमार अशरा मुबशरा में भी होता है। आप ही ने कुरान हकीम के जमा शुदा मुकम्मल किताबी शक्ल वाले कुरान के चंद नुस्खे तैयार करवा के मुमालिक इस्लामिया में रवाना फरमाए। आपसे 146 अहादीस मरवी हैं। खलीफे सुबम हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मनाकिब में भी कुरान हकीम की बहुत सी आयत करीमा का नुज़ूल हुआ है। इरशाद बारी ताला है, الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون کہ جو اپنے مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں پھر دیے پیچھے نہ احسان رکھیں نہ تکلیف دیں ان کا اجر و ثواب ان کے رب کے پاس ہے اور انہیں ना कुछ अंदेशा है और ना कुछ गम। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में उस वक्त हाजिर था जब आप शुरकाए जंगे तबूक की मदद के लिए लोगों को जोश दिला रहे थे। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके पुरजोश अल्फाज सुनकर खड़े हो गए और अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, मैं 100 ऊँट
उनके कंबल और पालान के साथ खुदाए ताला की राह में पेश करता हूँ। फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और तरगीब दिलाई तो आपने फिर खड़े होकर अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह, मेरे ज़िम्मे 200 ऊँट माँ साज़ो सामान के हैं, उसे आपकी बारगाह में पेश कर दूँ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर रग़बत दिलाई। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े हुए, अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह, मेरे ज़िम्मे 300 ऊँट माँ साज़ो सामान के पेश कर दूँ। अहादीस के रावी हज़रत अब्दुर्रहमान बिन ख़ब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने देखा कि हुजूर अलैहिस्सलाम मिंबर से उतरते जाते और फरमाते जाते, मा अला उस्मान मा अमिला बाद हाज़ही, मा अला उस्मान मा अमिला बाद हाज़ही, यानी अब इसके बाद उस्मान पर कोई गुनाह नहीं वो जो भी करें, उसके बाद उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर कोई गुनाह नहीं वो जो भी करें। मतलब ये कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये अमल अल्लाह के रसूल की बारगाह में इतना मकबूल है कि अब अगर उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसके बाद दीगर कोई नेक काम ना भी करें तो उनके मदारिज आलिया में कुछ रुकावट ना आएगी। अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फ़ज़ाइल में कसरत से अहादीस करीमा हैं। हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर नबी का एक साथी होगा और मेरा साथी जन्नत में उस्मान बिन अफ़ान है। हज़रत मर्रा बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना जबकि आप फितनों का ज़िक्र किया और उन्हें बहुत करीब बताया तो एक शख्स चादर पोश गुज़रा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस दिन ये हिदायत पर होगा। मैं उस शख्स की तरफ गया तो वो उस्मान बिन अफ़ान थे। हज़रत उस्मान ने गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत खलीफे दुवम हज़रत सैयदना उमर इब्न अबिल ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब अबू लुलू मजूसी के हाथ से जहर आलूद खंजर से ज़ख्मी हो गए और मर्ज बतदरीज बढ़ता ही चला गया तो लोगों ने अर्ज़ की कि या अमीरुल मोमिनीन, आपको जो वसीयतें करना है कर दीजिए और किसी को खिलाफत के लिए भी मुंतखब फरमा दें। आपने इरशाद फरमाया, मैं इस काम के लिए सिवाय उन 6 अशख़ास के जिनसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राज़ी और खुश रहकर दुनिया से तशरीफ़ ले गए हैं और किसी और को हकदार नहीं समझता। फिर आपने उन 6 हजरात के नाम लिए, वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत सआद बिन वक़ास और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। मजलिस शूरा के इंतज़ाम में अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हाथ बटाएँगे लेकिन खिलाफत से उन्हें कोई सरोकार ना होगा। अगर सआद बिन वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतखाब हो जाता है तो वो उसके हकदार थे, वरना उन 6 में से जिनको चाहें खलीफा मुंतखब कर लें। और मैंने सआद को किसी खयानत किसी इज्ज की बिना पर अमारत से माजूल नहीं किया। फिर आपने लोगों से फरमाया कि मैं अपने बाद होने वाले खलीफा को वसीयत करता हूँ कि वो खुदा से डरता रहे और तमाम महाजरीन और अंसार और तमाम रियाया के साथ नेकी से काम ले, और इसी कस्म की बहुत सी वसीयतें फरमाई और फिर जाने आफरीन के सुपुर्द फरमा दी। फिर जब तहजीज़ व तकफीन से फारिग हो गए तो 3 रोज़ बाद खलीफा का इंतखाब करने के लिए लोग जौक दर जौक जमा हो गए। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा, वलन 3 आदमी मुंतखब कर लेना चाहिए। चुनाचे हज़रत ज़ुबैर ने अपनी तरफ से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, हज़रत सआद बिन वक़ास ने हज़रत अब्दुर्रहमान को और हज़रत तलहा ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुंतखब किया। फिर ये तीनों हज़रात बाहम मशवरा करने के लिए एक तरफ गए। वहाँ पहुँच कर हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने फरमाया, मैं
अमर खिलाफत अपने लिए पसंद नहीं करता। तुम में से अगर कोई खिलाफत की जिम्मेदारी से बरी होना चाहे तो मुझे बता दें, इसलिए कि ऐसा ही शख्स खलीफे का इंतखाब करेगा। जो कोई खलीफा मुंतखब हो तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो उम्मत मुहम्मदी में सबसे अफजल हो और इस्लाह उम्मत की ख्वाहिश रखता हो। हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये फ़ैसला सुनकर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खामोश रहे। फिर हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने खुद ही दरियाफ्त किया, अच्छा इस इंतखाब का काम तुम मेरे सुपुर्द कर दो ताकि मैं सबसे अफजल और बेहतर शख्स का इंतखाब कर दूँ। दोनों हजरात ने कहा कि हमें मंजूर है। तब हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को एक तरफ ले गए और उनसे कहा कि ऐ अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप पहले इस्लाम लाए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी अजीज भी हैं, इसलिए आप खिलाफत के ज़्यादा मुस्तहक हैं। बस अगर मैं आपको खलीफा मुकर्रर कर दूँ तो आप कबूल कर लें, और अगर आप पर किसी दूसरे को खलीफा मुकर्रर कर दूँ तो आप उसकी इताअत करें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मुझे तस्लीम है। फिर आप इसी तरह हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को एक तरफ ले गए और उनसे भी इन्हीं दोनों बातों का इकरार लिया। जब हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इन दोनों हजरात से ये अहद व पैमा ले लिया, रसूल पाक पे भेजे खुदा दुरूद व सलाम, अली व फातिमा हसन व हुसैन पर भी मुदाम, सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही व नूर अर्शिही मुहम्मदिन व अला आलिही व सहाबिही व अज़वाजिही व ज़ुर्रियातिही व अहले बैतिही व अहबाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।